इसने हमें जलील करके रखा हुआ है। डबल डबल ड्यूटियाँ दे करना इसने वो उन बेचारे जो चंबे हैं लोग। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैंने आप एक गुड न्यूज़ भी देने। गुड न्यूज़ क्या है मैं आपको एंड में बताऊंगा। सबसे पहले हम चलते हैं अपने शेरा के पास चलते हैं। शेरा ने आज कोई नया ही ड्रामा उसने रचा के रखा हुआ है। शेरा है किधर हमारा, ये देखो इसकी नींद ही पूरी नहीं हो, दूसरा दिन है इसकी नींद पूरी नहीं हो रही। रुको मैं शेरा खुद इससे हाथ लगाने की कोशिश करता हूँ। शेरा जी रुको रुको, वो शेरा भाग गया, वो भाग गया, वो भाग गया। शेरे की नींद ही पूरी नहीं हो रही यार। आपको बैन नहीं पता, इसके जो हमारे जो खरगोश है इसके नीचे ना वो अपना घर बनाया था, उसके अंदर बेचारे ना मर गए, बच्चे ही मर गए यार। 2 दिन तो बड़े परेशान रहे हैं। अब खरगोश ने बड़ी बैड न्यूज़ दी है, तो गुड न्यूज़ आपके साथ एंड में शेयर करूंगा। तो ये देखें माशाल्लाह से जो हमारे पेरेंट्स है ना, इन्होंने गुड न्यूज़ ये दी है कि गुड न्यूज़ माशाल्लाह से ये अब आकर ना दोबारा से इन्होंने ना इन मटकियों में बैठना स्टार्ट कर दिया। वो देखो, वो भी देखो ना, वो देखो यार, ये क्या देख रहा हूँ आज। अच्छा अच्छा माशाल्लाह, बच्चों आप बच्चे ब्रीडिंग कर रहे हैं। ये देखो ये जो वो बच्चा ये बैठा है, ये तोती बैठी है ये वाली जी जी, ये हालांकि ऊपर वाला बच्चा है, ये हमारे हाथ से बना हुआ है। आज उसके साथ ना वो नया नया जोड़े बना लिए इन्होंने, देखो जी। और मुझे लग रहा है ये भी हमारे कम हो रहे हैं इसकी, इसलिए मैंने आपको एक और गुड न्यूज़ देने। गुड न्यूज़ ऐसी होगी, आप गुड न्यूज़ सुनकर बहुत खुश हो जाएगा, देख कर खुश हो जाएगा। ये देखो माशाल्लाह से, अब मैं इनको खोल के चेक करता हूँ यार, बड़ा मज़ा आ रहा है, मैं बड़ा खुश हो गया हूँ। अब पहले 8 मैं लेकर आया था, 8 से माशाल्लाह कितनी ज़्यादा हो गए मेरे बज्जीज़ हो गए। इनको देखो माशाल्लाह बहुत ज़्यादा बज्जीज़ हो गए। उसके बाद चलते हैं अपने माशाल्लाह से। अब आपको लव बर्ड के बारे में बताऊँ यार, लव बर्ड भी जो हमारे हैं ये बेचारे, इनको मटकियाँ चाहिए लेकिन मटकियाँ हम दे नहीं रहे। तो मैं वेट कर रहा हूँ इनके मास्टर केज के लिए, जो आप गुड न्यूज़ भी दूंगा थोड़ी देर तक। ये देखो माशाल्लाह से, ये देखो ये मास्टर केज है माशाल्लाह से, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो मैं आपको बता भी देता हूँ, ये देखो मास्टर के जी माशाल्लाह बहुत ही प्यार पे बैठे हैं। तो अभी थोड़ी देर पहले मैं दाना पानी इनको डाल दिया, ये देखें इधर इधर भी दाना पानी डाल कर। तो अब हमारे जावा फिंचेस भी ठीक है, इनको इनके भी अलग से मैं एक मास्टर केज बना रहा हूँ, बहुत जल्द बन जाएगा। तो अब चलते हैं, आपको एक और गुड न्यूज़ देनी है। जो हमारी माशाल्लाह ये मुर्गियाँ हैं ना, मुर्गियाँ चेक करो, ये हमारे बच्चे हैं। शेरा ने इनको एक्सेप्ट तो कर लिया है और बच्चों की भी उसने एक्सेप्ट कर लिया, देखिए फिर रहे हैं। तो यार ये इनके एक बैड न्यूज़, ये दाना नहीं खाते, गंदम नहीं खाते यार, पता नहीं क्या वजह है यार। ये देखो मैंने अभी इनको दाना डाला है, ये दाना नहीं खा रहे। हालांकि दाना, ये बस चंबे हैं ना, ये चंबों ने मुझे जलील करके रखा हुआ है। कौन जलील कर रहा है मुझे, ये जो मादा बैठी है ना ये तंग कर रही है यार। इसकी किसी और के साथ सेटिंग हो गई है और इस बेचारे को ये लिफ्ट ही नहीं करा रही है। गलत बात है यार, इतना ऐसा तो नहीं होना चाहिए। हालांकि इसलिए मैंने कोई 2-3 दिन हो गए हैं या 4 दिन से अलग से मैंने बंद किया हुआ है, ताकि मैंने इनके बच्चे निकालने हैं। 5 खरगोश लेकर आए, तो उनमें सिर्फ ये बच्चे हैं, 3 खरगोश बच्चे हैं। ये देखो 3 खरगोश ही बच्चे हैं हमारे पास, बाकी बेचारे 2 को तो कुत्तों ने खा लिए। अब ये बाहर नहीं जाएंगे, लेकिन फिर भी मैंने देखा कल ये बाहर जा रहे थे। ये गलत बात है यार इनकी। तो अब बैठे ऐसे, इन जैसा शरीर भी नहीं बैठा, अभी हाल में ये भाग जाएंगे, वो भाग गया। तो अब आपको एक और चीज़ बताता हूँ, हमारे जो मिनी जू में एक और काम हो रहा है, वो चेक करें ज़रा। एक कबूतर ने हमें जलील करके रखा हुआ है, अभी मैं दिखाता हूँ। ये बैठा है, ये जो बैठा है ये कबूतर, इसने हमें जलील करके रखा हुआ है। डबल डबल ड्यूटियाँ देकर ना इसने वो उन बेचारे जो चंबे हैं ना ब्लैक वाले, उसकी मादा के साथ इसने सेटिंग कर ली, इसलिए इससे मैं बहुत ज़्यादा तंग हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि ब्लैक के बच्चे हैं और ये तंग कर रहा है। और ये बेचारा कबूतर जो था ना ज़ख्मी था ये वाला, इसको मैंने पेन किलर दिया है, ये पंख के अंदर आ गया था। तो अब आके काफ़ी दिन हो गए, ये बेचारा ठीक है। ये देखो सारे कबूतर ठीक है माशाल्लाह से। और आप गुड न्यूज़ ये बताने है कि मैं काफ़ी अर्से बाद हमारे मिनी जू में हमने एक ये न्यू केज ले लिया है, और ये न्यू केज है माशाल्लाह से। और दूसरी बात यह है कि हमने ये फ्रेम बना लिया, ये जो वाला फ्रेम है ना, ये हमने कबूतरों के लिए रखा है, सारा ये कबूतरों का फ्रेम है। जो ये फ्रेम है, ये जो नया घर बनाऊंगा ये हमारे तोतों का होगा इसमें। और इसमें कबूतर ख़त्म करके ना इसमें मैं वो छोड़ूंगा, जावा फिंचेस वगैरह, डव वगैरह सब कुछ इधर छोड़ूंगा। तो गुड न्यूज़ आपको बतानी है, ये देखो माशाल्लाह से हमारे कबूतरों ने, सब कबूतरों ने बच्चे वगैरह दे दिए। ये देखो ये सब ने बच्चे वगैरह अंडे दिए हुए हैं। अब चेक करता हूँ कि इन्होंने बच्चे दिए हैं या नहीं। ये तो इनको तो अभी देर है। ये माशाल्लाह बहुत ही प्यारा नर, और एक आंख से बेचारा अंधा भी है, जो हमारा नर बैठा है। तो ये इसकी मादा बैठी है, ये हमारे शिराजी बैठे माशाल्लाह। शिराजों ने अंडे कितने निकाल दिए हैं, आराम से करते हैं। ये देखो शिराजों ने अब तक 2 अंडे निकाल दिए माशाल्लाह, बहुत ही प्यारे हैं। तो यार ये बेचारी मादा बैठी है माशाल्लाह से।
तो अभी तक ब्लैक जंबो नहीं दी, इनका चेक करते हैं यार कि काटे ना, ये चेक करता हूँ। ये पता नहीं ख़राब अंडा है क्या अंडा, ये चेक करता हूँ। ये नहीं, ये अंदर इसका मुझे तो ख़राब लग रहा है। इस पे कोई निशान ही नज़र नहीं आ रहा यार, ये देखो कोई निशान ही नहीं है। नहीं पता नहीं, बहरहाल ये बच्चा तो होना चाहिए। और इसने बच्चा निकाल दिया है। इस बगैर तो हमें तंग करके रखा होगा। इसने इसका मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। बाकी सारे बर्ड माशाल्लाह से ठीक हैं, ये देखो। तो इसे मैं इधर ही रखता हूँ, इसके साथ मैंने कुछ पंगाबाजी करनी। इसने माशाल्लाह से एक बच्चा दिया हुआ, ये देखो बहुत ही प्यारा बच्चा है। इसकी तरह तंग नहीं करता, ये देखो तंग इसलिए नहीं करता कि अपने बच्चों को मार देंगे। ये थे यार आज की गुड न्यूज़, ये है कि हमारे पैरट्स ने भी बच्चे अंडे देने स्टार्ट कर दिया। आने करीब मटकियों में आपको अंडे बहुत ज़्यादा नज़र आएंगे। तो अगर आपका हमारा भी लोग अच्छा लगता है, हमारे चैनल को आपने लाजमन सब्सक्राइब और लाइक लाजमन करना है। और आने करीब आपको मिनी जू में बहुत ज़्यादा केजेस वगैरह भी बनते हुए नज़र आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अल्लाह हाफिज़।